अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन सा बात कर रहे हैं? देखिए जी, मैं हेलो जाफर, हेलो, मैं जाफर नियाजी बात कर रहा हूँ ARY के चैनल की तरफ से आपसे। हाँ जी लाइव कॉल चल रही है जनाब। हम लोगों ने आपके थाने में फ़ोन किया था अभी, वजीराबाद सिटी थाना में। ठीक है, जी आप ड्यूटी इंचार्ज हैं अभी? जी आप ड्यूटी इंचार्ज हैं? हाँ जी तो आप इस वक्त किधर हैं? जी आप बताएं क्या मसला है? आप किधर हो इस वक्त? जी आप इस वक्त किधर हो? मैं देखो आप किधर है आपको जी? ARY चैनल की तरफ से बात कर रहा हूँ और लाइव कॉल चल रही है आप लोगों की। हाँ जी बताएं। आपकी आपकी ड्यूटी थाने में, आप किधर हो? हाँ मैं थाने में हूँ, बताएं आप। आप थाने में नहीं हो? जी आप थाने में नहीं हो? मैं थाने में हूँ, और बताएं सर, आप हम क्या लोगों ने मसला अभी है? कॉल किया आपके थाने में, सही है? जी आप थाने में नहीं हो, किधर हो आप? हेलो आप किधर हो? मैं क्या रूम में थाने में हूँ, बताएं। किस रूम में बैठे हो? जी किधर बैठे हो आप? रूम मैं के थाने किस में रूम में बैठा हूँ, बैठे हो बताएं आप? आप। हम लोगों को बताओ। हेलो। हाँ जी हाँ जी और सर, हम लोगों को बताओ ना, आप थाने के किस रूम में बैठे हो? दाईं तरफ बैठे हो, जिधर बैरिक है उधर बाईं तरफ बैठे हो, किधर बैठे हो? मैं अपने ऑफिस में हूँ, बताएं आप। आप अपने ऑफिस में बैठे हो? हाँ जी ऑफिस में बैठा हूँ। मैं आपसे मिस्टर जुगनी ट्रक ड्राइवर बात कर रहा हूँ। जी हेलो। हेलो। F2 कट गया। कट गया।